अच्छा, कैसा होता अगर तुम तुम्हारे वीडियोस में साउंड इफेक्ट को खुद तुम डिजाइन करके यूज कर पाते तो, जैसे कि इस वीडियो क्लिप में मैंने डाला है। इस वीडियो क्लिप में जो भी रेन का साउंड तुम सुन पा रहे हो उसे खुद मैंने बना के यूज करा है। तुम भी कर सकते हो इस एआई टूल की मदद से। तुम्हें बस इस एआई टूल को ओपन करना है। ओपन करने के बाद ऊपर तुम्हें एक ऑप्शन नजर आएंगे साउंड इफेक्ट का। उस पर क्लिक करने के बाद डेस्कटॉप साउंड इफेक्ट पे क्लिक करके ना तुम्हें अपने वीडियोस के लिए जो भी साउंड इफेक्ट चाहिए उसे डेस्कटॉप कर देना है। जैसे ही यहाँ पे जनरेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हो ना, कुछ ही मिनट में तुम्हारा साउंड इफेक्ट यहाँ पे जनरेट होके आ जाता है। तुम यहाँ पे देख सकते हो बहुत सारा साउंड इफेक्ट्स यहाँ पे आ चुका है। उसे प्ले करके भी तुम देख सकते हो कौन सा तुम्हें यहाँ पे यूज करना है। उसे सिंपली क्लिक करके ना डाउनलोड करके अपने वीडियोस पे इम्प्लीमेंट कर सकते हो।